नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल एजुकेशन की 86 पे। और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं आज का करंट अफेयर। जी हाँ, जो कि रिलेटेड है आपके आने वाले एग्जाम से। और ये है 14 जुलाई का करंट अफेयर टॉप 10, जो कि आपके आने वाले एग्जाम SBI PO के मेंस और क्लर्क के मेंस के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो पूरे क्विज में बने रहिएगा लास्ट तक, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है वो हम लेकर आते हैं। आप अगर तैयारी कर रहे हैं रेलवे की, आप अगर तैयारी कर रहे हैं SSC की, आप अगर तैयारी कर रहे हो बैंकिंग की, तो जरूर हमारे साथ जुड़े रहें, क्योंकि करंट अफेयर हर एग्जाम में पूछे जाते हैं। ठीक है, तो जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके करंट से वो हम आपको ला कर देंगे। और साथ ही साथ आपको बता दें कि हमारे चैनल पे रेलवे से रिलेटेड, जी हाँ, जो बच्चे रेलवे की तैयारी कर रहे हैं तो रेलवे से रिलेटेड जीके भी पर डे दिया जा रहा है, जिसमें कि अभी सेट 1 एक डाल दिया जा चुका है। हमारे चैनल पे जाके आप देख सकते हैं सेट 1, और आज आपको सेट 2 मिलेगा। जी हाँ, सेट 2 मिलेगा रेलवे जीके का। तो आप हमारे साथ बने रहिएगा। और ये जो रेलवे सेट 2 आएगा ये आपको 3 बजे शाम को मिल जाएगा। ठीक है, तो ये टाइमिंग नोट कर लीजिएगा, 3 बजे आप सभी एक बार चैनल को ओपन करके जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि नोटिफिकेशन हो सकता है कि नहीं जा पा रहा है यूट्यूब के माध्यम से। तो सभी बच्चों को मैं बोल दे रहा हूं कि सेट 2 रेलवे जीके का आप लोग 3 बजे शाम को देख सकते हैं हमारे चैनल पे। ठीक है, चलिए तो शुरू करते हैं आज का ये क्यूज, जो कि इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। और साथ ही साथ इस बेल के आइकन को दबा लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। ये रहा आज का पहला सवाल। विच स्टेट सीएम यानी कि चीफ मिनिस्टर इनॉग्रेटेड NTPC सोलर प्लांट? किस स्टेट के चीफ मिनिस्टर ने इनॉग्रेट किया है NTPC का एक सोलर प्लांट? तो अगर आपको आंसर पता है तो नीचे जाके कमेंट बॉक्स में अपने आंसर कमेंट कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे कोई ऑप्शन नहीं मिलेगा, ये क्यूज है, पर आपको सिर्फ और सिर्फ ऐसे क्यूज कराने होंगे जो क्वेश्चन आपको याद हो। अगर नहीं पता है तो पूरे वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। ठीक है, और इसका PDF, जी हाँ, इसका PDF आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं इसके डिस्क्रिप्शन में जाके। तो पूरा का पूरा वीडियो जरूर देखें, क्योंकि इसका डिस्क्रिप्शन के साथ साथ यहाँ पे आपको कुछ और भी चीजें बताई जाएंगी। ठीक है, ये रहा इसका आंसर, मध्य प्रदेश। जी हाँ, शिवराज सिंह चौहान है यहाँ के चीफ मिनिस्टर, जिन्होंने इनॉग्रेट किया है NTPC सोलर प्लांट का। तो इससे कुछ रिलेटेड तथ्य हैं, ये देख लेते हैं कि मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान रहे, नाम याद रखिएगा। और जीके में ये सब चीजें बताई जाएंगी कि कौन से स्टेट से कौन से CM है और कौन से गवर्नर है। तो उसका भी एक जीके आपको दिया जाएगा शाम के 3 बजे। ठीक है, तो वो जरूर आप लोग, मैं बार बार बोल रहा हूँ आपको कि शाम के 3 बजे 3 PM में आप रेडी रहें जीके के लिए। जो बच्चे रेलवे की तैयारी कर रहे हैं, ग्रुप D, ALP, लोको पायलट की, तो हमारे साथ बने रहें। और ये करंट अफेयर आपके मॉर्निंग सेशन का है, जो कि आज लेट हो चुका है थोड़ा। ठीक है, तो इसके बाद हम आपको 3 बजे मिलेंगे जीके के सेशन में। चलिए, तो ये रहा मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने मंदसौर, ठीक है, मंदसौर एक जिला है मध्य प्रदेश में, जिसमें 250 मेगा सौर वाट ऊर्जा का संयंत्र, राज्य संचालित बिजली विशाल नेशनल थर्मल पावर, यानी कि इसका हिंदी नाम है बिजली विशाल NTPC का नेशनल थर्मल पावर कॉर्पोरेशन लिमिटेड, NTPC का उद्घाटन किया है वहां पे। और ये NTPC के अनुसार यह परियोजना 1500 करोड़ रुपए की लागत से इसमें निवेश किया जाएगा, जिसमें कि शून्य कार्बन उत्सर्जन होगा, कोई कार्बन का उत्सर्जन नहीं होगा, और पर्यावरण के लिए बहुत ही ज्यादा ये प्रभावित होगा। तो मेक इन इंडिया का ये पहल है। पहल के तहत घरेलू रूप से निर्मित सौर ऊर्जाओं के लिए, सौर कोशिकाएं लिखा हुआ है, मॉड्यूल का उपयोग करने के विकसित यह एक संयंत्र है, जिसको लॉन्च किया गया है मध्य प्रदेश में। और इसको लॉन्च किया है वहां के चीफ मिनिस्टर शिवराज सिंह चौहान ने। तो ये पहला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, इसको जरूर नोट कीजिएगा। अगला हमारा सवाल देखते हैं कि विच सिस्टम इज लॉन्च्ड रिसेंटली बाय द रेलवे मिनिस्टर मिस्टर पीयूष गोयल? अभी हाल ही में एक सिस्टम लॉन्च किया गया है, किसके द्वारा? तो पीयूष गोयल, जो कि हमारे रेलवे मंत्रालय हैं के मंत्री हैं, रेल मंत्री हैं हमारे भारत के। ठीक है, तो उनके द्वारा कौन सा ऐसा सिस्टम लॉन्च किया गया है? तो आंसर अगर आपको पता है तो प्लीज नीचे जाइए और आंसर कमेंट कीजिए। देखिए, जो बच्चे हमारे साथ जुड़े हुए हैं उनको बता दूं कि प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे साथ जुड़िए। आपको हर एग्जाम से रिलेटेड, चाहे वो एजुकेशन की 86 हो,
या फिर सक्सेस की 98 हो, ये दोनों चैनल पे हर एग्जाम से रिलेटेड आपको क्वेश्चन प्रोवाइड कराए जा रहे हैं, मटेरियल प्रोवाइड कराए जा रहे हैं। इनफैक्ट वेबसाइट्स पे हमारे जाके आप सक्सेस की 98.in की वेबसाइट पे जाके आप सब कुछ देख सकते हैं, चाहे वो पजल हो, बैंकिंग के पजल हो या फिर रेलवे के हो, क्वेश्चन मैथ्स हो, सब कुछ कराए जा रहे हैं आपको। तो हमारे साथ जुड़े रहिएगा। चलिए इसी के साथ इसका आंसर आता है, इट्स द फर्स्ट कॉन्सिलेटेड ब्रिज मैनेजमेंट सिस्टम। इस सिस्टम का इन्होंने लॉन्च किया है कौन, तो पीयूष गोयल ने। तो फर्स्ट कॉन्सिलिडेटेड ब्रिज मैनेजमेंट सिस्टम, ये क्या है इसके बारे में जानते हैं जरा। कि रेलवे ने अपनी पहली समेकित ब्रिज यानी कि कॉन्सिलेटेड जो है समेकित ब्रिज मैनेजमेंट सिस्टम लॉन्च किया है, जो कि 1 लाख सक्षम आईटी एप्लीकेशन जो अपने 1,50,000 पुलों पर डेटा स्टोर करने के लिए सक्षम होगा। ये किस लिए है, तो ये एक तरह का एप्लीकेशन है जो आपके आईटी एप्लीकेशन है, और इसमें 1,50,000 लोग बोल रहे 1,50,000 पुल पर डेटा स्टोर करेगा। और साथ ही साथ रेल मंत्री जो है पीयूष गोयल ने अपने पुलों के बारे में विभिन्न गतिविधियों से संबंधित जानकारी के अर्थपूर्ण आकलन किया है और विश्लेषण दिया है, और प्रसार के लिए नई दिल्ली में इस सेवा को शुरू की गई है। ये क्वेश्चन पूछ लेगा कि यह लॉन्च किया गया है किस शहर में, तो आपका आंसर होगा क्या, तो न्यू दिल्ली। ठीक है, तो इसको भी नोट कीजिएगा आप लोग थोड़ा। और श्री गोयल ने स्टेशन के सौंदर्यीकरण यानी कि जो ब्यूटिफिकेशन कह सकते हैं, ठीक है, स्टेशन को सुंदर बनाने की प्रतियोगिता में पुरस्कार का भी बांटना का एक जो सिस्टम है वो लॉन्च किया है अपने इस कॉन्सिलेटेड ब्रिज सिस्टम के साथ। ठीक है, तो ये दो चीज बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्या कि एक तो इन्होंने सौंदर्यीकरण यानी कि ब्यूटीफुल बनाने के लिए स्टेशन को उसमें भी प्रतिस्पर्धा रखा है, ताकि हर स्टेट अपना चाहे कि वहाँ का स्टेशन बहुत ही सुंदर बने और कोई अवार्ड मिले। और साथ ही साथ यहाँ के मैनेजमेंट सिस्टम जो अभी लॉन्च हुआ है कॉन्सिलेटेड ब्रिज सिस्टम, ये डेटा स्टोर करेगा हर वो पुल की जो रेलवे के अंतर्गत आता है। ठीक है, तो केंद्रीय रेलवे से महाराष्ट्र में बलहर शाह और चंद्रपुर रेलवे स्टेशन को प्रथम पुरस्कार में सम्मिलित किया गया है। महाराष्ट्र में है बलहर शाह और चंद्रपुर, ये दोनों जो रेलवे स्टेशन है इनको अवार्ड किया है, फर्स्ट अवार्ड। क्यों? इनकी सौंदर्यता के कारण यानी कि खूबसूरती के चलते। ठीक है, बहुत ही सुंदर स्टेशन बना है वहां पे। चलिए अगला हमारा क्वेश्चन आता है अब कि हु बिकम एशिया रिचेस्ट पर्सन रिप्लेस द डिथॉर्न्स अलीबाबा जैक मा एज एशिया रिचेस्ट पर्सन। देखो अभी सबसे अमीर आदमी कौन थे, तो जैक मा, ये चाइना के हैं। ठीक है, जैक मा वो एशिया के सबसे अमीर आदमी में थे। ठीक है, जिनकी कंपनी है अलीबाबा। अलीबाबा के आप लोगों ने नाम सुना होगा, एक शॉपिंग मार्ट है जैसे कि फ्लिपकार्ट है, अमेजोन है, वैसे ही एक अलीबाबा भी एक कंपनी है जहाँ पे ऑनलाइन बिजनेस होते हैं। ठीक है, तो ये दुनिया का सबसे अमीर, दुनिया का नहीं सॉरी एशिया का सबसे अमीर आदमी में से एक थे, इनफैक्ट टॉप पे थे ये। और इनको किसने हरा कर एशिया का सबसे अमीर आदमी बना है, तो ये आज के थंबनेल पे भी आपका ये इंप्रेशन था। तो इसका आंसर आप सभी को आई थिंक मुझे पता होगा कि इसका आंसर है मुकेश अंबानी। जी हाँ, धीरू भाई अंबानी के सुपुत्र हैं ये मुकेश अंबानी, और इन्होंने एशिया में सबसे अमीर आदमी होने का दावा पेश कर दिया है। किसको हरा के, तो डिथॉर्न्स अलीबाबा के कंपनी के मालिक जैक मा को हराकर इन्होंने नंबर 1 पे हासिल किया अपने पद को। जी हाँ, रिलायंस इंडस्ट्रीज के चेयरमैन और भारत के सबसे अमीर आदमी हैं मुकेश अंबानी, जिन्होंने चीनी ई कॉमर्स, देखो चीनी है ये, मतलब जैक मा कहाँ से है, तो चाइना से है। ई कॉमर्स की कंपनी है इनकी अलीबाबा की, और यह सह संस्थापक हैं जैक मा को एशिया का सबसे अमीर व्यक्ति बनने के लिए हटा दिया है। और क्योंकि RIL यानी कि रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड RIL के शेयरों ने हर समय उच्चतम हिट दर्ज किया है, जिसके चलते मुकेश अंबानी को इन्होंने टॉप पे रखा है पूरे एशिया में। ठीक है, तो ये आज का बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। तो देखते हैं आगे हम अगला सवाल क्या है। ओ देखिए यहाँ पे एक और जानकारी आ रही है। ब्लूमबर्ग के मुताबिक जैक मा जो है 44 अरब डॉलर की संपत्ति के मालिक थे, जिनके मुकाबले अंबानी ने 44.3 बिलियन की अपनी जो रिचेस्ट होने का दावा पेश किया है। तो 44.3 बिलियन की संपत्ति दिखलाई है, जिससे कि इनको टॉप पे रखा गया है। और ये इस साल अपना $4 बिलियन, ठीक है, $4 बिलियन इन्होंने अपना जो ऐड किया है अपने संपत्ति में। ठीक है, चलिए
अगला हमारा सवाल है कि हु इज द एक्स ऑफिसो मेंबर सेक्रेटरी ऑफ द काउंसिल ICWA। तो ICWA है क्या, ये पहले जानते हैं। तो देखिए ये हैं डॉक्टर TCA राघवन। जी हाँ, इनका नाम है, जो मेंबर ऑफ सेक्रेटरी काउंसिल बने हैं वो हैं TCA राघवन। और भारत के उपराष्ट्रपति भारतीय मामलों के भारतीय परिषद ICWA के अध्यक्ष M वेंकैया नायडू ने डॉक्टर TC राघवन महानिदेशक के रूप में इनको नियुक्त किया गया है, इसको नोट कीजिएगा। और इसी के साथ अगली एक जानकारी है कि ICWA की गवर्निंग बॉडी और गवर्निंग काउंसिल की बैठक में भी इन्होंने भाग लिया है। और ये एक और जानकारी है यहाँ पे कि डॉक्टर TCA राघवन इस्लामाबाद और सिंगापुर के भारत के उच्चायुक्त के रूप में भी कार्य कर चुके हैं और लंदन, थिम्पू और कुवैत मिशन में भी ये कार्य कर चुके हैं। तो ICW है क्या, ये है इंडियन काउंसिल ऑफ वर्ल्ड अफेयर्स। जी हाँ, इसको नोट कीजिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वर्ल्ड लेवल से क्वेश्चन आ रहा है ये कि इंडियन काउंसिल ऑफ वर्ल्ड, ये क्वेश्चन का थीम है। ठीक है, ICW का फुल फॉर्म भी एग्जाम में पूछ सकता है, ऐसा क्वेश्चन बन सकता है एग्जाम में कि व्हाट इज द फुल फॉर्म ऑफ ICWA। तो इसका फुल फॉर्म है इंडियन काउंसिल ऑफ वर्ल्ड अफेयर इज एन इंडियन थिंक टैंक फाउंड इन 1943। और इसका गठन कब हुआ था, तो ये 1943 की गठन है। और इसके सबसे जो पहले मेंबर ऑफ सेक्रेटरी थे वो थे सर तेज बहादुर शास्त्री। ठीक है, ये सबसे पहले यहाँ के वो कब से कब थे, तो 1943 से 1947 तक। ठीक है, ये याद रखिएगा आप। चलिए अगला हमारा सवाल है कि विच वुमेन एथलीट क्रिएटेड हिस्ट्री बाय बिकमिंग द फर्स्ट एवर इंडियन वुमेन टू एन एथलीट गोल्ड ऑन द इंटरनेशनल स्टेज। आंसर निकल के आ गया शायद यहाँ पे, ये देखिए ये है आंसर इसका बच्चे। एथलीट है ये हिमा दास, ये 18 वर्षीय भारतीय धावक है हिमा दास, जो कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर एक एथलीट के रूप में स्वर्ण जीता है इन्होंने, महिला बनकर एक ऐसा इतिहास बनाया है, इसलिए इसको हिस्ट्री बोला गया है कि इन्होंने हिस्ट्री रचा है, कि इतिहास रचा है कि 18 वर्षीय हिमा दास ने जो एथलीट पे स्वर्ण गोल्ड जीतकर अपने पहले भारतीय महिला बनने का इतिहास बनाया है। और असम से ये असम की हैं और हिमा ने जो 51.46 सेकेंड में की घड़ी से फिनलैंड के टाम्परे को IAF वर्ल्ड, ठीक है, IAF वर्ल्ड U20 चैंपियनशिप में महिलाओं में 400 मीटर के समारोह में मंच के शीर्ष पर समाप्त कर दिया है और 51.13 सेकेंड में ही इन्होंने ये लक्ष्य हासिल किया है। और ये भारतीय U20, ठीक है, इंडियन U20 के राष्ट्रीय रिकॉर्ड में शामिल हो चुकी हैं एथलीट हिमा दास। ठीक है, तो ये इनका नाम याद रखिएगा, इन्होंने अभी है और 18 साल की है, ये याद रखिएगा, ये पूछ सकता है। और ये कहाँ से है, तो ये है असम से। ठीक है, तो ये सब चीजें नोट करके रखिएगा। और देखिए डेटा तो आपको मिल जाएगा सारा का सारा आपके एग्जाम के लिए, पर आपको अगर क्वेश्चन याद नहीं होंगे तो आप कुछ भी नहीं कर सकते, वहां पे जाके गड़बड़ करके आएंगे। ठीक है, तो अगला हमारा सवाल देखते, देखिए इसके साथ एक और कुछ जानकारी आ रही है कि कर्नल राजवर्धन सिंह राठौर युवा मामलों में खेल मंत्रालय के राज्य मंत्री हैं। जिन्होंने इनको अवार्ड दिया है वो है कौन, तो कर्नल राजवर्धन सिंह राठौर जी का युवा मामलों में खेल मंत्रालय है। ठीक है, चलिए अगला हमारा सवाल है MOU ऑन डिफेंस सैलरी पैकेज साइन बिटवीन इंडियन आर्मी एंड विच बैंक। ये इंपॉर्टेंट है, देखो बैंक से क्वेश्चन आ गया है और बैंकिंग का भी एग्जाम होने वाला है SBI का, और ये SBI से ही रिलेटेड है। इसका आंसर है बच्चे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। जी हाँ, इंडियन आर्मी और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के बीच में एक बहुत ही बड़ा हस्ताक्षर हुआ है उनके सैलरी पैकेज को लेकर, जो कि भारतीय सेना और स्टेट बैंक के इंडियन रक्षा वेतन पैकेज के बीच में एक समझौता के ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया गया है। साइन इन समारोह यानी कि MOU अध्यक्षता महानिदेशक MP और PS लेफ्टिनेंट जनरल SK सैनी ने की थी। ठीक है, इन्होंने हस्ताक्षर किया है, तो लेफ्टिनेंट जनरल SK सैनी इन्होंने स्टेट बैंक के साथ किया है। ठीक है, अगला सवाल हमारा उठकर आ रहा है, आधार कार्ड से रिलेटेड है और ये भी आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो आधार इनेबल्ड GBT सेविंग एस्टिमेटेड ओवर हाउ मच करोड़। ये बोल रहा है कि आधार कार्ड
देखिए सॉरी आंसर आ गया निकल के, ये पूछ नहीं पाया मैं, आप आंसर कमेंट करते रहिए क्वेश्चन के साथ, ठीक है। तो आधार आधारित डायरेक्ट बेनिफिट डीबीटी, ठीक है, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर, इसका फुल फॉर्म है, ये पूछ सकता है एग्जाम में। और कितने करोड़ का हुआ है, तो 90,000 करोड़ का डेटा निकल के आया है, फायदा हुआ है आधार कार्ड से, ठीक है। स्थापना के बाद इस वर्ष 31 मार्च को 90,000 करोड़ रुपए से अधिक बचाया गया है और इसे प्राप्त किया गया है। 121 करोड़ निवासियों ने आधार के लिए नामांकन भी दर्ज किया है। ये अपने आप में एक बहुत ही बड़ा वर्ल्ड रिकॉर्ड है। और पहचान प्रणाली का उपयोग करने के औसतन जो 30 मिलियन यानी कि लगभग इंडियन रुपीज में देखा जाए तो 3 करोड़ रुपए, ठीक है, लेन देन हो रहा है ई कॉमर्स के थ्रू, यानी ई लेन देन के थ्रू हो रहा है, जिसमें आधार कार्ड का पूर्णतः यूज किया जा रहा है। जी हाँ, और मनीषर बेंगलुरु में इसका एक ऑफिस है जहाँ पे 7,000 सर्वरों में इस आधार कार्ड डीबीटी को सेविंग करके रखा गया है। जी हाँ, 7,000 सर्वर में इसको सेफली रखा गया है, बहुत ही सिक्योर बनाने की कोशिश की गई है, ठीक है ना। चलिए अब अगला हमारा सवाल देखते हैं बच्चे कि 6th मीटिंग ऑफ ब्रिक्स एजुकेशन मिनिस्टर एट विच सिटी। तो ये पूछा गया है सवाल आपका कि जो केंद्रीय मानव संसाधन राज्य मंत्री हैं सत्यपाल सिंह ने किस शहर में, देखिए आंसर तो आ ही गया है यहाँ पे, ठीक है, तो ये कैप टाउन है। किस शहर में ये सम्मेलन हुआ है, तो ये हुआ है कैप टाउन में। जी हाँ, ये है साउथ अफ्रीका कंट्री का एक कैप टाउन है, यहाँ कैपिटल है, ठीक है, सॉरी कैपिटल एक शहर है ये कैप टाउन। और 6th मीटिंग हुआ है ब्रिक्स का। एजुकेशन मिनिस्टर जहां से गए हैं कौन, तो सत्यपाल सिंह जो कि दक्षिण अफ्रीका के कैप टाउन में ब्रिक्स शिक्षा मंत्रियों की 6ठी बैठक में भाग लिए हैं। ये शिक्षा से रिलेटेड इस सम्मेलन को किया गया है। और ब्रिक्स में देखिए एक जानकारी है यहाँ पे कि ब्रिक्स में जो है ये टोटल 5 कंट्री हैं जो कि ब्राजील, रशिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन ही पूछ सकता है कि सपोज मान लो ब्रिक्स में दे देगा और पूछेगा कि सी का मतलब क्या है, तो आपको बताना पड़ेगा कि इट्स चाइना। आई का मतलब क्या है, तो बताना पड़ेगा आपको आई इट्स इंडिया, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन भी बना के पूछ सकता है। वैसे ये क्वेश्चन थोड़ा सा करेंट का था कि कैप टाउन में 6ठा मीटिंग हुआ है एजुकेशन को लेकर, ठीक है, जो कि इंडिया के एजुकेशन मिनिस्टर गए हुए हैं सत्यपाल सिंह, जो कि दक्षिण अफ्रीका के कैप टाउन में एक मीटिंग हो रही है, ठीक है ना। चलिए अगला हमारा सवाल देखते हैं कि विच कंट्री टू होस्ट बिम्स्टेक समिट ऑन 31 अगस्त। अब ये बिम्स्टेक क्या है, तो इसके बारे में जानते हैं। तो इसका आंसर वैसे जान लेते हैं कि 31 अगस्त को किस देश ने बिम्स्टेक का समिट का ऑर्गेनाइजेशन किया है, मतलब कि खुद इसको सम्मेलन को सम्मिलित करने की होस्टिंग की है, ठीक है। तो ये है आंसर बच्चे नेपाल। जी हाँ, आंसर है नेपाल, जो कि नेपाल के काठमांडू में 31 अगस्त से शुरू होने वाले मल्टी सेक्टरल टेक्निकल एंड इकोनॉमिक कॉरपोरेशन बिम्स्टेक, ठीक है, के शिखर सम्मेलन के लिए 2 दिवसीय खाड़ी बंगाल का पहल आयोजित। इसका फुल फॉर्म क्या है, तो ये जानते हैं कि इट्स अ बे ऑफ बंगाल इनिशिएटिव मल्टी सेक्टरल टेक्निकल एंड इकोनॉमिक कॉरपोरेशन। याद रखिएगा, इट्स अ बे ऑफ बंगाल इनिशिएटिव फॉर द मल्टी सेक्टरल टेक्निकल एंड इकोनॉमिक कॉरपोरेशन। इसका फुल फॉर्म ये पूछ सकता है एग्जाम में बच्चे, ठीक है। तो ये जरूर देखिएगा भाई, आप लोग से रिक्वेस्ट है कि सब सारे ये फुल फॉर्म भी नोट कर लेते रहिएगा, क्योंकि एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन बन सकते हैं, ठीक है। तो ये कहने का मतलब ये जो सेमिनार हुआ है, समिट हुआ है, ये हुआ है नेपाल में काठमांडू शहर में। जी हाँ, नेपाल के काठमांडू शहर में होना है। 31 अगस्त से शुरू होने वाला है ये बिम्स्टेक का कार्यक्रम। जी हाँ, जिसमें कि ऑर्गेनाइजेशन जो है टू फोस्टर सोक्यो इकोनॉमिक्स कॉरपोरेशन अमॉन्ग द बांग्लादेश, इंडिया, म्यांमार, श्रीलंका और थाईलैंड, भूटान। देखो ये जो इस समिट में कौन कौन से देश हैं इंक्लूडेड, तो बांग्लादेश है, इंडिया है, म्यांमार है, श्रीलंका है, थाईलैंड है, भूटान है और नेपाल है, ठीक है। तो इतने कंट्री का ये पूरा एक मीटिंग होने वाला है नेपाल में काठमांडू में 31 अगस्त को, जिसमें बात की जाएगी किससे रिलेटेड, तो
इस शिखर सम्मेलन में किससे रिलेटेड बात होगी, तो यहाँ के टेक्निकल इकोनॉमिक्स के बारे में, जो कि इन सब देशों के से रिलेटेड जितने भी होंगे टॉप टेक होंगे वहां पे समिट होंगे, उस समिट में बात किए जाएंगे। ठीक है, अगला सवाल हम देखते हैं, आखिरी सवाल है हमारा कि विच टेलीकॉम कंपनी रिसेंटली लॉन्च द विंग्स ऐप। देखो इससे रिलेटेड कल क्वेश्चन भी था हमारे क्विज में, बहुत बच्चों ने हमारा क्विज नहीं देखा है कल, ठीक है, क्योंकि नोटिफिकेशन नहीं गया था। ठीक है, तो सबसे आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज नोटिफिकेशन नहीं भी जाए तो एक बार चैनल ओपन करके देख लें कि कौन सा वीडियो अपडेट हुआ है या नहीं हुआ है। ठीक है ना, तो इसका आंसर है बच्चे BSNL। जी हाँ, BSNL 11 जुलाई 2018 को राज्य संचालित दूरसंचार कंपनी भारतीय संचार लिमिटेड कंपनी BSNL ने अपनी पहली इंटरनेट टेलीफोनी सेवा विंग्स को लॉन्च कर दिया है, जो उपभोक्ताओं अपने मोबाइल ऐप के माध्यम से भारत में किसी भी टेलीफोन नंबर को डायल करने के लिए अनुमति देती है। ठीक है, तो आज के इस क्यूज में आपका बने रहने के लिए हमारे साथ बहुत बहुत धन्यवाद और ऑल द बेस्ट फॉर योर नेक्स्ट एग्जाम। और देखिए अभी एग्जाम है SBI का, क्लर्क का और PO का मेंस का। ठीक है, तो PO के मेंस और क्लर्क के लिए इन सारे के सारे जो करंट अफेयर आपका पढ़ना बहुत जरूरी है। और साथ ही साथ 3 बजे आपको मिलेगा जीके। जी हाँ, जीके मिलेगा किससे, तो रेलवे के रिलेटेड, क्योंकि रेलवे का भी एग्जाम अगस्त में है, तो आपको पर डे रेलवे के जीके भी दिए जाएंगे जो कि एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होंगे। तो दोनों क्यूज जरूर सम्मिलित हो। और देखिए 11:45 की क्लास है रीजनिंग की, जो कि आज थोड़ा सा लेट हो जाएगा क्योंकि क्वेश्चन हम लोग क्रिएट नहीं कर पाए थे कल के लिए, अभी डिसाइड नहीं कर पाए थे कि कौन सा दिया जाए। पर ये रीजनिंग की क्लास इट मे बी कि आप आज आ पाए या नहीं, इसको हम अपलोड करते समय ही आपको बताएंगे। ठीक है, तो आज के लिए बने रहने के लिए हमारे साथ बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं आपसे एक अगले क्यूज में।